अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं अहमद और आप देख रहे हैं ट्रिपल ए ट्रिक्स। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको माइक अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूं और हर यूट्यूबर के लिए ज़रूरी है कि उसकी वॉइस क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए ताकि आपके ऑडियंस को अच्छी तरह वीडियो की समझ आ सके। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊँगा कि किस तरह का माइक लेना चाहिए और कैसा माइक यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं सिर्फ माइक के बारे में ही बात करूँगा। वक्त को ज़ाया किए बिना इस वीडियो को दोस्तों शुरू करते हैं। ये हमने अनबॉक्सिंग कर ली है माइक की। जब हमने इसको इस पर यूज़ करना है मोबाइल पर तो इसको स्मार्टफोन पर कर लेना है, लेकिन जब हमने इसको कैमरा या DSLR कैमरा में यूज़ करना, डिजिटल कैमरा में यूज़ करना और बफर पर यूज़ करना तो इसको हम यहाँ से ऊपर कर देंगे कैमरे का और इसके अंदर ये वाला सेल डाल देंगे। और ये बफर के लिए पिन दी गई है। ये माइक पर कौन सा लाजमी लगाएं ताकि आपका माइक डैमेज ना हो, क्योंकि हम जब बोलते हैं तो हमारी वॉइस से वेपर्स निकलते हैं जो कि माइक को डैमेज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इंफॉर्मेटिव बुक है, इससे आप इसको यूज़ करने का तरीका दे सकते हैं। वारंटी कार्ड बोया M1 बोया M1 और ये आप इसको देख सकते हैं, ये लिखा हुआ है। इसको स्क्रैच करके आप ये कोड डायल करेंगे या ये बात को स्कैन करेंगे तो साथ ये जब कोड आ जाएगा तो फिर आपको बताया जाएगा इसका माइक ये स्मार्टफोन पर यूज़ कर सकते हैं, कैम कोडर, DSLR, ऑडियो रिकॉर्डर, PC वगैरह पर यूज़ कर सकते हैं इसको। ये सारी इसकी स्पेसिफिकेशन लिखे हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखेंगे अपना।